शख्सौजान हफिजल्ला से सवाल हुआ कि बाज़ लोग हैं जो नबी करीम अलैहि वसल्लम की इस हदीस से जयर पकड़ते हैं कि अलजिहाद्न जिहाद तकू जिहामत जारी रहेगा के जवाब में शेख फरमाते हैं बल्कि ये सवाल ही जारी है कि ये हदीस बयान करके साइल पूछता है कि आज वलुम क्यों कहते हैं ऐसी बात के ये उम्मत जिहाद की ताकत नहीं रखती जिहादरब यानी जो खुद से हमला करके याद किया जाता है हमारे इस मौजूदा दौर में ये नहीं कर सकती और ये जो मौजूदा वक्त है ये मक्की दौर के मुशाबे हैं और नबी आने का तो फरमान ये है कि अलजहादमादिन तक तामत जिहाद जारी और सारी रहेगा इसके जवाब में शेखा खौदान्ला फरमाते हैं कि बिल्कुल जिहाद बाकी रहेगा इसका मतलब यह है कि वह मनसूख नहीं होगा लेकिन जरूरी है कि इसमें इसकी शराइ पाए जाए और जरूरी है शक होनाते हैं इसके शराय हों और इसके जो बुनियादी अज्जा हैं और इसके बुनियादी जो अनासर और चीजें फैक्टर्स हैं वो उसके अंदर मौजूद हों लेकिन अगर उसके अंदर ये अनासर मौजूद ना हो ये अज्जा और चीजें मौजूद ना हो शराय मौजूद ना हो तो इंतजार किया जाएगा यहां तक के मुसलमानों को उनकी क़वत और जो मुमकनात हैं और इस यानी तैयारियां वगैरह वापस मिल सके वो उसके लिए तैयार हो सकें फिर वो अपने दुश्मन के खिलाफ जो है शयात करेंगे मसला आपके पास सिर्फ तलवार है बंदूक है क्या आप इसके जरिए से जो है जंगी तैयारों और मिजाइल और बम्स बड़े बड़े उनका सामना कर सकते हैं नहीं क्योंकि उन ये ताकत उससे बहुत बढ़कर है अगर आपके पास इतनी तैयारी इस है कि उनकी जैसी कर सकते हैं यानी उनकी तैयारी जैसी तैयारी कर सकते हैं उनके मुकाबले के आप जो है टक्कर में आ सकते हैं लेकिन अगर आपके पास कुछ नहीं है तो फिर उनका सामना ना करें इस तरीके से अल्लाह सुन का फरमान है वाला तोलूब एदीक उम इहलुका अपने हाथों अपने आप को हलाकत में ना डालो तो इससे मुसलमानों को ज्यादा नुकसान होता है फायदे से बढ़कर अगर इसमें कोई फायदा है भी वैसे तो फायदा ही नहीं है अगर कोई मानता है फायदा तो नुकसान बढ़कर ए शेख फरमाते हैं ये जिहादे तलब के ताल्लुक से हैं जो खुद से किया जाता है इगजामी तौर में लेकिन जो दिफाई जिहाद का मामला है तो जिस कदर आपके अंदर इस्ततात है आप अपना दिफा करें जैसे भी हों